3 राउंड्स होंगे। सो पहले में हमारे पास मसाले होंगे, देन हमारे पास टिश्यू होगा और फिर एयरबड्स होगा। सो मसाले में बस काली मिर्च और लाल मिर्च, दिस एंड टिश्यू को तो आप जानते हो एयरबड्स का भी। क्या प्लेन है ना, काली मिर्च से स्टार्ट है। सो सूंघना है क्या? हां सूंघना है, पर ज्यादा कुछ लगे ना नाक में चले जाएगा। पर सूंघो कितना, बस थोड़ा सूंघो ना कि नाक में मिल जाए। भूखे सांस नहीं लोगे ना कुछ। मुझे तो कुछ नहीं हुआ, कख नहीं हुआ। क्या है लगा तो 2 मिनट करती रहो। 3 weeks later. हाँ क्या करूं, मेरी तो आंखों में कुछ हो रहा है। आंखों में कुछ हो रहा है सीधे। ठीक है, आजा आजा। राउंड हमारा राउंड 1 में कोई नहीं जीता। पहले तुम्हारी अच्छी गई। इस वीडियो का नहीं पता कैसी चाहिए से कान से होती चलो पर मुझे लगा नहीं पाई तो मैंने कभी कोविड का टेस्ट नहीं करवाया सिर्फ इस वजह से। मेरे तो ज़्यादा बार आप होते ये भी राउंड करो, बड़ा मजा आएगा। रंग पानी आ जाता है ना। कहीं से तो आएगी, कहीं से तो आएगी। खिच्चू की आंखें, खिच्चू को तो मसाला से नहीं, खिच्चू को ऐसे कॉटन चीजों से। अल्हम्दुलिल्लाह, पहली चीख जो मारती रहो। 6 तक रिकॉर्ड बनाना है। अल्लाह क्या हुआ? आंसू भी आए मुझे। सफाई कर रही हूँ ना वहाँ पे। I was like, तुम कैसे कर रही हो? हाँ आ रही हूँ, अंदर लेके जाके अंदर तक ले जाओ। नहीं नहीं, हिम्मत नहीं है, कुछ हो गया तो मुझे हो रहा है। मुझे मत रहो। अल्हम्दुलिल्लाह दूसरी चीख आ गई से एयरबड जो हो रहा है। ये टिश्यू में नहीं कर सकता जो एयरबड का है। होने परेशान है, सो भी रही है। आ रही है ना ये सारी टिश्यू। मैंने कहा था कि हमें जरूरत नहीं पड़ेगी, पर हमें बहुत पड़ी है। मध्य अंदर हो सके तो हम मिला देंगे। नहीं हो ना। लेके जा रही हूँ अंदर। हाँ ना, नहीं शायद हल्का सा यूं यूं करो। नहीं यूं तुम तो लग रही। राउंड काम आता तुमको नहीं माना। राउंड थोड़ी स्पेस। दो चीखे दो मुकाबले तुम्हारी दो। मदिया क्यों खुशी हो रही है तुम्हें? किच्चू की रूटीन। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह है। कितनी होगी? ये 5वीं थी मेरी, चौथी थी। ये लास्ट टाइम तो पता है मैंने सिर्फ 2 मारी थी। ये एक से मारे जा रही है मुझे राइट साइड पे। अल्हम्दुलिल्लाह यार, किचन टफ कंपटीशन।
वो देख नहीं सकते। पांच काबा सख्त कितनी हो गई? 5 है नहीं 6। इसकी 6 हुई है। वही 6 हो गई। कि जो 6 मार दे। 6 खींची। कि जो 7 भी मार तो बाला माफ करे। 7 इक्वल। ओके वी फिनिश राउंड 2। बहुत ज्यादा हो गया। 8 7 ये टिश्यूज एक्चुअली। सो अब हमारा स्टार्ट हुआ राउंड 3 जो कि है टिश्यूज का। एंड लेट्स सी कि कौन जीता है। हमें एक ही इसका ये इस्तेमाल करेंगे फॉर मेकिंग इट। जितने बना सको जितने आ गए स्टार्ट फाइनल। एंड ये जो जीत गया वो जीत। लेट्स गो स्टार्ट। जैसे बनाना कहते तो भूल गए ना। ये एक कोना पकड़ो ना खींचो। क्या पता आज ऑलरेडी ट्रिगर हमारी नाक को हुई भी नहीं ट्रिगर हुई ऑलरेडी। ये मैं इस नाक में करती हूँ लेफ्ट वाली। मुझे फर्क नहीं पड़ता इससे। मुझे उस दिन किचू नहीं किचू नहीं किचू का नाज़रीन आंखों में आंसू आ चुके हैं। आंखें उसकी नो हो गई किचू की। किचू 10 ये मैंने मारी खुदा। किचू बस कर जो यार। क्या अगर कितनी हो गई? 7 से 8 9 9 तुम 11 हो मैं 9। बस का जब 12वीं मार रही है अपनी 11वीं 12वीं मुझे नहीं पता 12वीं हो गई है ना। 11 10 पहले मार चुकी। जी कौन आ रही हूँ। दर्द में है वो। मुझे लगता है बहुत है। सो गाइस हम इस चैलेंज को हमारा ये चैलेंज यहीं पर खत्म होता है। मैं भेज दो। सो गाइस उम्मीद करती हूँ आपको चैलेंज बहुत अच्छा लगा होगा। वो पहले वाले से भी शायद यस बेटर बिकॉज हमने ब्रेक किया है। हमने पहले सिर्फ 3 मारी जिसमें मैडम ने 13 मार नहीं भाई। और मैंने भी देखो मैंने कभी 9 नहीं मारी थी और मैंने 2 मारी खट्टे बस। सो गुड एंड बहुत मजा आया। वाज सो फन। माशाल्लाह लाइक करें सब्सक्राइब करें शेयर करें ज्यादा कमेंट करें हमें सपोर्ट करें। वी नीड योर लव और शेयर करें ज्यादा ठीक है। और हम जल्दी नए चैलेंज और ब्लॉग के साथ मिलेंगे। जैसे आपने कमेंट किए हैं वो भी हम जल्द करेंगे इंशाल्लाह। सो स्टे सेफ स्टे होम। अल्लाह हाफिज।